चेनसो मैन रेज़े आर्क मूवी को अगर तुम लोगों ने मिस कर दिया है तो तुम्हारे लिए काफी बड़ी गुड न्यूज है, क्योंकि रेज़े आर्क मूवी अगेन 31 अक्टूबर को इंडियन थिएटर्स में रिलीज होने वाली है। अब ये एक काफी अच्छी अनाउंसमेंट है उन फैंस के लिए जो कि चेनसो मैन रेज़े मूवी को देख नहीं पाए थे या फिर किसी रीजन के चलते मिस कर दिया था। एंड अगर तुम इसे इस बार फिर से मिस कर देते हो तो तुम्हें ये मूवी डायरेक्ट नेक्स्ट ईयर ही ऑफिशियली देखने को मिलने वाली है। और न्यूज के अकॉर्डिंग ये मूवी इस बार थिएटर्स में 3D में रिलीज होने वाली है, जिसके चलते शायद ये मूवी मल्टीपल लैंग्वेजेस में रिलीज ना हो पाए। प्रोबेबली हमें जापानीज वर्जन ही देखने को मिलने वाला है। तो अगर तुम चेनसो मैन एनिमे फैन हो तो तुम्हारे लिए ये एक और लास्ट चांस होने वाला है इस मूवी को थिएटर्स में एंजॉय करने का।